मेरी आवाज़ आ रही होगी भाई, एक्सीलेटर दे जा रहे हैं। तो आ चुके हैं अपने फराज भाई और भाई काफ़ी अच्छा है गुरसेवक शॉर्ट कैन। क्या भाई मैटर हो गया, ठोक दी भाई। सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल, वेलकम बैक टू द अनदर ब्लॉग। तो गाइस आज हो रही है अपनी नाइट राइड। ऐसे ही मतलब मूड बन गया भाई रात का। भाई वो ले गया है एक GT न्यू है, बिल्कुल करते हैं राइड। भाई का मूड था ज़रा, तो चलते हैं अभी AMU साइड, क्योंकि भाई वही एक रोड है थोड़ा सा अलीगढ़ में ठीक ठाक दिखाने के लिए। इधर तो देख सकते हैं आपकी कितना ट्रैफिक है। और गाइस अभी तक एग्जॉस्ट अपने सेल हुए नहीं है, क्योंकि भाई के साथ मैंने बताया था पहले भी कि कुछ प्रॉब्लम थी। और ठीक है गाइस, नहीं अभी सेल हुए, क्योंकि फिर अपनी राइड ऐसी सूखी हो जाती। स्टॉक एग्जॉस्ट के साथ में ना भाई बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता लोगों के साथ में। भाई मुझे कुछ ऐसा लगता है कि इसमें हवा कम है अभी, क्योंकि ठीक से मतलब पता चल जाता है पहले ही। कुछ वोवल सी हो रही है, मतलब पीछे से ऐसे कुछ हवा कम है, मतलब ऐसा ही कुछ है भाई, हवा ही कम है इसमें। तो अभी अक्षित भाई का कॉल आ रहा है, एक बार उनसे रुक के बात कर लेता हूँ। तो भाई सेंटर पॉइंट से ना पहले बहुत ज़्यादा जाम मिलता, बहुत ही ज़्यादा जाम भाई। एक तो इतनी गर्मी, पीछे से इतना जाम, तो भाई मैं कैमरा बंद ही कर देता हूँ ऐसी जगह पे। तो अभी अक्षित भाई तो भाई रेडी है, उनका कॉल आ चुका था अभी रास्ते में ही। और 2 लोग और हैं भाई, उनसे और पता करते हैं कहाँ पे आ गए हैं। तो गाइस दोनों इंटरसेप्टर ट्विन से हैं भाई। ये मेरी आवाज़ आ रही होगी भाई, एक्सीलेटर दे जा रहे हैं। तो आ चुके हैं अपने फराज भाई और अक्षित भाई। तो मैं भी निकलता हूँ अपनी GT को लेके, पीछे खड़ी हुई है। भाई साउंड चेक करना बस। मैं भाई पीछे ही चलूँगा, क्योंकि भाई साउंड का मज़ा भाई ब्लॉग में तो भाई साउंड होना ज़रूरी है, तो इसलिए मैं तो भाई पीछे ही चलूँगा। तो भाई अभी ना आपके सामने 3 अलग अलग एग्जॉस्ट हैं। तो ये तो आपने देखा होगा मोटो टॉर्क, और मेरे पास में है AEW, और फराज भाई के पास में है गुरसेवक।
भाई अभी ना मोटो टॉर्क की काफ़ी साउंड ज़्यादा इनहेंस हो गई है, क्योंकि भाई ने बैंड पाइप में से कैटलेटर हटा दिया है। अभी कल परसों में ही काम कराया था इसमें। फराज भाई शायद भाई रेड लाइट की वजह से रुक गए। भाई देख रहे हो कितनी साउंड ज़्यादा एनहेंस हो चुकी है अभी। भाई मुझे लगता है फराज भाई पीछे रह चुके हैं अभी। रोकता हूँ इनको। अरे भाई देखो ब्रेकर कितने हैं यहाँ पे, इसलिए भाई थोड़ा सा मेरा मन से भाई उतर जाती है बाइक। नहीं भाई अलीगढ़ में भाई ब्रेकर्स आए थे, जहाँ पे थोड़ी बहुत अच्छी रोड है ना भाई, वहाँ पे ब्रेकर्स आ जाते हैं। मार रही है ना भाई। फराज भाई तो रह गए पीछे, फराज भाई पीछे रह गए। मैं हाथ दे रहा था तुमको, रेड लाइट पे रुक गए थे ना वहाँ पे। भाई मुझे तो दिख रहे हैं फ्लेम्स। भड़ी हुई आ रही है ना? हाँ भड़ी हुई आ रही है इसमें आवाज़। अब क्रैकल्स ही छोड़ रहा है खड़े पे भी, न्यूट्रल पे। तो गए फराज भाई का वेट हो रहा है अभी। यहाँ पे आ गए, सामने ही है। और यहाँ लग चुकी है अपनी एक जीटी और इंटरसेप्टर। तो भाई इसके साथ की ट्विंस है भाई दोनों, फराज भाई की और अक्षत भाई की दोनों ट्विंस है, एक ही साथ निकली थी भाई। काफ़ी अच्छा है गुरसेवक शॉर्ट कैन। चेक करो भाई, साउंड चेक कर लो। तो भाई अभी इससे पहले व्लॉग में ना भाई, जो पहले क्लिप थी उसमें ना टाइम लैप लग गया था वीडियो में भाई। पूरी वीडियो बेकार हो गई। तो भाई इसमें एक कमी है, GoPro में पता नहीं चलता है कब टाइम लैप लग गया भाई। कई बार वीडियो बिगड़ी है मेरी ऐसे। बहुत ही बढ़िया शॉट आ रहे थे भाई, बहुत ही बढ़िया।
भाई जो सामने इंटरसेप्टर है ना भाई, ये पूरा बॉम्ब है भाई, बॉम्ब। रेड लाइट हो गई क्या फिर से? भाई मैटर हो गया, भाई मैटर हो गया, ठोक दी भाई। भाई बस राइड के मजा लो भाई। तो भाई वो दोनों पीछे निकल गए। किधर गायब हो गए भाई? क्या साउंड है भाई, भाई दहाड़ रही है भाई, दहाड़ रही है। तो गैस मैं ना राइड करते हुए ज़्यादा मोटो ब्लॉक कर नहीं पाता, ज़्यादा बोलता नहीं हूँ, क्योंकि भाई सामने बहुत ज़्यादा फोकस देना पड़ता है, क्योंकि भाई ये ना अंदर की रोड है भाई, कोई भी कहीं से निकल आता है, तो थोड़ा सा भाई फोकस करना पड़ता है रोड पे भाई, कोई भी कट से किधर से भी निकल सकता है भाई, इस चीज़ का ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि भाई ये हाईवे नहीं है। हैं 70 पे कम है यार ये तो। भाई फिर से एक और यू टर्न लेते हैं।
भाई कोई कह सकता है सामने इंटरसेप्टर है। भाई मज़ा आ गया आज तो भाई। भाई जो स्टॉक बाइक थी जो नई थी भाई की, ग्रे कलर में अलॉय में थी, तो भाई के यहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो गई है भाई, तो इस वजह से आ नहीं पाए हैं वो। तो अभी भाई साउंड चेक करना। तो भाई फराज भाई फिर से पीछे रह गए। भाई साउंड आज तो भाई बवाल ही हो गया। फराज भाई पता नहीं क्यों पीछे रह रहे बार बार। भाई क्रैकल्स भाई, लेकिन मैं बताऊं आपको कि जो 24 मॉडल है ना भाई, 23-24 भाई बिल्कुल ही बेकार कर दिया है भाई इंजन से। जो लिमिटर है ना भाई उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा साउंड लो हो चुकी है बाइक में भाई। तो जब ये दोनों चल रही है ना भाई, मेरी पता ही नहीं लग रही है। जब सोलो राइड करता हूँ तब पता चलता है कि भाई हाँ बहुत ज़्यादा कमी है अभी अपने इंजन में। लेकिन देखते हैं भाई, अभी न्यू है और इनकी तो भाई चल चुकी है, काफ़ी ज़्यादा चल चुकी है। अरे यार वो मुझसे कह रहे थे मैं पीछे रह रहा हूँ, अब वो पीछे रह गए।